इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह शेड की सफाई करनी है। शेड की सफाई उसमें जरासीम को जो है ख़त्म करने के लिए हमें क्या चीज़ इस्तेमाल करनी चाहिए, इस मौजू पे आज बात होगी इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं अपने शेड ते आया सा ते मैं वेखिया कि बहुत ज़्यादा जड़ा है ना गंदगी भी होई है ते बहुत ज़्यादा ना इत्थे स्मैल होई है। ते अज सफाई की करनी है केज दी। उस तो अलावा इत्थे जड़ा है ना बैक्टीरिया दा इन्फेक्शन जड़ा बैक्टीरियल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा फैलन दिया है, ओहदे आस्ते डिटोल दी स्प्रे करनी है। ते बाकी इंशाल्लाह पूरे शेड दी सफाई करके, क्योंकि ईद दे दिन भी है, एक दो दिन बाद इंशाल्लाह वड्डी ईद है। यह सफाई हो गई है जी, माशाल्लाह तुसीं देख सकते हो सफाई हो गई है। वाइट हैवी बफ दी भी हो गई है ते देसियां कोल गोल्डन हैवी कोल माशाल्लाह गोल्डन हैवी बफ वो माशाल्लाह मुर्गी बैठी हुई है। सफाई हो गई है इन्हां दी, केज दी सफाई हो गई है। हुण डिटोल दी स्प्रे करन लगे हैं। मैं थोड़ा जिहा पानी गर्म किया, गर्म करके उहदे च तकरीबन एक ढक्कन डिटोल छोटी बोतल दा वो सुट्टिया ते हुण शावर लैके आए हैं, स्प्रे करन लगे हैं पानी दी, ताकि ना ये डिटोल तो यह फ़ायदा हुंदा है कि जिहड़ा जरासीम हुंदा है ना वो अपने आप ख़त्म हो जाता है ते काफ़ी हद तक बीमारियां कंट्रोल हो जांदियां ने। एवें चौवां पासे जिहड़ा है ना थोड़ी थोड़ी स्प्रे कर देनी है ताकि किसी भी पासे कोई बैक्टीरिया ना रहे। इस तो अलावा अज मैं इन्हां दा जिन्ने भी बर्तन ने खुराक वाले पानी वाले यह भी सारे डिटोल दे नाल साफ करने ने, धोने ने सारे। इन्हें में जाला लगा यदी वजह तो भी काफ़ी जड़ा है ना मसला बनता है। कोशिश यह करनी है कि किसी भी मुर्गी के उत्ते या बच्चों ते यह डिटोल जड़ा ना ना पवे, क्योंकि यह किते ना किते इन्हों इन्फेक्ट करता है। ठीक है, इस वास्ते इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना है कि किसी भी परिंदे नूं जानवर नूं जड़ा डायरैक्ट जिहड़ा इहदा असर ना होए ओहदे ते, कोशिश लाजमी करनी है। मैं मुर्गी बैठी है, इस वजह तो मैं जड़ा ना थल्ले होके सफाई करन दिया। डिटोल की स्प्रे की है, ज़्यादा नज़दीक हो के हरगिज़ नहीं स्प्रे करनी ताकि मुर्गी ते जड़ा है ना असर ना हो इहदा। कोशिश करो कि स्प्रे जड़ा ना हर कोने च होए, केज दे हर कोने च होए। जे तुहाडे कोल पिंजरे ने तो कोशिश करो कि हर पिंजरे दे हर पासे जड़ा है ना अच्छे तरीके नाल स्प्रे करो। इस तो अलावा जिहड़े चूजे बीमार सन उन्हां दा भी ट्रीटमेंट किया, इंशाल्लाह वो भी उन्हां दा रिजल्ट बहुत अच्छा आ रहा, रिकवरी कर रहे हैं तो इंशाल्लाह वो भी तुहानूं जल्दी विखावांगे। हुण जिहड़ा है ना गोल्डन हैवी बफ दे केस च करन लगे स्प्रे, वाइट हैवी बफ दे पिंजरे च जिहड़ा है ना वो मैं स्प्रे कर छड़ी सी। ना सफाई हो गई है, स्प्रे भी हो गई है गोल्डन हैवी बफ के केज में। और अब मैं आपको एक सीन दिखाता हूँ। माशाल्लाह वाइट हैवी बफ मुर्गी बैठ गई है अंडा देने, मुझे देख के वैसे उठ जाती है, तो मैं कोशिश करता हूँ अगर आपको नज़र आ जाए मुर्गी ना ही उठे। वो देखें, ये जो है ना मैंने कूलर की एक बॉडी रखी हुई है, बेकार बॉडी थी ये, तो ये मैंने रखी हुई है और वो माशाल्लाह बैठ गई है वाइट हैवी बफ। तो उम्मीद है इंशाल्लाह जल्दी अंडा दे देगी। वैसे तो ये माशाल्लाह डेली तो नहीं, कोई एक दिन के नागे से जो है ना गर्मी की वजह से एक दिन के नागे से ये अंडा दे रही है।
और माशाल्लाह गोल्डन हैवी बफ भी मैंने आपको बताया था गर्मियों में आके ना ये 1 दिन के नागे से अंडे दे रही हैं। लेकिन रिसेंटली ये वाली जो थी हमारी गोल्डन हैवी बफ, ये माशाल्लाह एक दफ़ा मेरे पास जो ये पहली दफ़ा कुड़क हुई थी, इस दफ़ा भी कुड़क हुई है, लेकिन मैंने ये अंडों पे नहीं बिठाई क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी और इनका जो है जिस्म पे काफ़ी ज़्यादा बाल होते हैं, इस वजह से ना इनको मैंने नहीं बिठाया। और वो वाली जो है ये जो पीछे वाली है बड़ी मुर्गी, इसने माशाल्लाह 5 बच्चे थे इसके, वो अलहदा कर दिए हैं और अब ये जो है ट्रियो का सेट ये फ्री कर दिया है क्योंकि मुर्गा जो है ना वो तंग करने लग गया था। वो भी मुर्गी कुड़क हो गई थी और इसके साथ भी बच्चे थे 5, तो ये मुर्गियाँ नज़दीक नहीं थी आने देती इसको, तो इसलिए अब जो है ना मैंने इनको सेपरेट कर दिया, बच्चों को भी मुर्गियों को फ्री कर दिया। और अब इंशाल्लाह उम्मीद है कि जल्दी ये भी ब्रीड पे आ जाएंगी। और वो जो है ना यहाँ पे हमारी मुर्गी बैठी हुई है सील अंडे देने, और ये वाली जो है ये मैंने रखी हुई है ताकि अगर किसी मुर्गी ने अंडा देना है या कुड़क होना है तो देसियों में से कुड़क हो जाए तो वो ज़रा इजी रहता है, क्योंकि उसका जो है ना अगर खुदा ना खास्ता कोई हादसा होता भी है तो वो रिकवर हो जाता है, ठीक है। लेकिन इनका जो है ना ये फैंसियों का जो होता है ये रिकवर नहीं होता है, क्योंकि एक तो ये ब्रीडर पेयर मिलता नहीं है जल्दी, और अगर मिल भी जाए तो वो रिक्वायरमेंट के मुताबिक नहीं होता है, क्योंकि ये जो है वो मैंने ढूंढ के, यकीन करें बहुत लोगों से जो है ना ढूंढ के ये मैंने फिर एक ट्रियो का सेट बनाया है। इसके अलावा ये माशाल्लाह ब्रह्मा मेल है, ये इंडिया में एक भाई हैं उनके पास ऐसे का ब्रह्मा का मेल है, ठीक है। और ये माशाल्लाह ये मुर्गी जो है ये भी ब्रह्मा की है, लेकिन लाइट ब्रह्मा में है, ये बफ ब्रह्मा जिसे आप कहते हैं, ये वो चीज़ है। और ये जो है ये प्योर बफ में है, ठीक है, क्योंकि ब्रह्मा का जो कद होता है वो एक तो ज़्यादा होता है, बफ की निस्बत बहुत बड़ा कद होता है उनका। और मैं ये बात कर रहा था कि जो है ना देसियों का जो है ना अगर ये कुड़क हो भी जाती हैं तो एक तो इन्हें हीट इतनी महसूस नहीं होती, इतनी गर्मी नहीं महसूस होती, लेकिन गोल्डन जो है इन्हें बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस होती है, इसलिए ये जो कुड़क हुई थी इस दफ़ा मैंने इसे नहीं बिठाया। और देसी जो है वो एक सील बैठी हुई है, तो उम्मीद है कुछ दिनों में 1-2 और जो है कुड़क वाली मुर्गियाँ देसी वो कुड़क हो जाएंगी, तो फिर इंशाल्लाह तब तक अगर गोल्डन हैवी बफ ने अंडे दे दिए तो इन्हें बिठा दूँगा, नहीं तो फिर अगर किसी भाई को अंडे चाहिए हुए गोल्डन हैवी बफ के भी अंडे मिल जाएंगे और वाइट हैवी बफ के भी इंशाल्लाह जितने अंडे हुए मिल जाएंगे। किसी भाई को चाहिए हुए तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मौजूद है, और इसके अलावा मैं वीडियो में भी नीचे ऐड कर दूँगा अपना नंबर। अगर किसी भाई को चाहिए हुए या किसी किस्म की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा पर्सनल अगर कोई मैसेज करना हुआ, किसी भाई को कोई अंडे या बच्चे चाहिए हुए तो वो भी मुझे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकता है। इसके अलावा अब चलते हैं इनके बर्तन धोने के लिए। ये बर्तन है 4, मैंने एक वैसे बाहर रखा हुआ है, ये जो बाहर फिरते रहते हैं इनके लिए, और 3 जो हैं ये इस खाने में मैंने बड़े जो बर्तन हैं वो इस खाने में रखे होते हैं। इसके अलावा बर्तन धो के इनको साफ़ करके तो फिर इंशाल्लाह ये सारे शेड की भी सफाई करनी है। और यार वीडियो जो है वो लाइक ज़रूर किया करें, कमेंट सेक्शन में जो है अपनी राय का इज़हार ज़रूर किया करें, इससे जो है ना हौसला हो जाता है कि कुछ भाई हैं जो मतलब जिन्हें हमारी वीडियो अच्छी लगती है, एक्सप्लेनेशन अच्छी लगती है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है, मुझे सब्सक्राइबर्स की भी बहुत ज़रूरत है क्योंकि नया चैनल है, तो इसलिए सब्सक्राइबर्स जो है ना बहुत ज़रूरी हैं। और वीडियो को पूरा देखा करें, वीडियो को पूरा देखा करें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह शेड की सफाई करनी है। शेड की सफाई उसमें जरासीम को जो है ख़त्म करने के लिए हमें क्या चीज़ इस्तेमाल करनी चाहिए, इस मौजू पे आज बात होगी इंशाल्लाह, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। ये जी बर्तन हो गए खाली, तो अब मैं इसको जो है ना धोने लगा हूँ डिटोल पानी के साथ। ये वाला जो है ये पानी मैंने थोड़ा सा गर्म किया है और इसे डिटोल इसमें मैंने डाला हुआ है, तो इनमें जो है सब में थोड़ा थोड़ा मैं डिटोल पानी डाल देता हूँ।
हमने यही कोशिश करनी है कि बर्तन जो है वो एक तो पानी गर्म हो, थोड़ा सा ज़्यादा गर्म नहीं करना, थोड़ा सा पानी गर्म हो, उसमें डिटोल का पानी डालें, ठीक है। और कम से कम हर हफ्ते जो है डिटोल के पानी के साथ इनके बर्तन साफ़ करें। खुराक वाले जो हैं इनके दाने मैं इस वजह से नहीं इस्तेमाल कर रहा क्योंकि वो अभी जो है ना गर्मी का मौसम है और उससे जो है खुराक से ज़्यादा बैक्टीरिया फैलता है। इस वजह से मैंने खुराक के दाने वो उठा दिए बर्तन, तो दाना जो है वो मैं बाहर ही डालता हूँ। बाहर ज़रा ये कि धूप की वजह से और जो जितनी गर्मी पड़ रही है उसकी वजह से बाहर जो है वो बैक्टीरिया का इतना इशू नहीं होता, तो मैं दाना थोड़ा सा नीचे गिरा देता हूँ, जिस वजह से जितना दाना होता है वो मुर्गियाँ खा लेती हैं और वहीं से जो है मैं सफाई कर देता हूँ। अंदर बस इनका जो है बिट्ठें वगैरह होती हैं जो इन्होंने खुद गन डाला हुआ है वही होता है, तो इतना इशू नहीं होता उसका, वो मैं तकरीबन हफ्ते बाद सफाई कर देता हूँ। ये जी बर्तन सारे धुल गए हैं डिटोल से भी, और डिटोल से तो अच्छी तरह धो के तो साफ़ पानी से मैंने वॉश कर दी हैं। अब ये बर्तन धो के इनमें पानी डाल के मुर्गियों के पास रखते हैं। ये लें जी, ये माशाल्लाह सफाई हो गए, बोतलों की पानी भी भर दिया। अब रखते हैं मुर्गियों के पास। ये रखने लगे हैं देसी मुर्गियों के पास पानी। लग गई है पानी पीने। ये जी वाइट हैवी बफ, अभी तक इसने अंडा दिया नहीं है लेकिन बोल रही थी, तो मुझे देख के जो है वो बाहर आ गई है। अभी तक अंडा दिया नहीं है इसने। ये पानी पीने लग गई हैं, मुझे उम्मीद है पानी पी के देगी अंडा। ये गोल्डन का पानी। अच्छा भाई, मेरा जो ज़ाती तजुर्बा है ना वो यही कहता है कि जिस बंदे ने ब्राह्मा का काम स्टार्ट करना है ना, उसके लिए मशवरा यही है कि वो पहले बफ़ रखे, ठीक है। बफ़ की कोई सी भी एक ब्रीड पकड़ ले, सस्ती से सस्ती गोल्डन पकड़ ले यार, ठीक है। गोल्डन से काम स्टार्ट करे, इन पे तजुर्बा करे सारा, ठीक है। इन्हें अगर उसने गोल्डन हैवी बफ़ को गर्मियों सर्दियों से बचा लिया, बीमारियों से बचा लिया और फुल इनकी जो है वो अच्छे वाली केयर की ना, मैं उस बंदे को इस चीज़ की श्योरिटी दे सकता हूँ कि वो अगर ब्राह्मा की फील्ड में जाता भी है ना तो सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा होगा, उसका नुकसान नहीं होगा। कुछ लोग क्या करते हैं, वो स्टार्ट कर लेते हैं ब्राह्मा से, डायरेक्ट ब्राह्मा ले लेते हैं। एक तो सबसे पहले जो है हमने ब्राह्मा ब्रीडर पेयर लेना ही नहीं है, ठीक है। कोई भी चीज़ है ना, देसी हो फार्मी हो, कोई भी हमने अगर ब्रीडर पेयर लिया ना तो वो हमारा डायरेक्ट नुकसान है। सीधे अल्फाज में मैं कह रहा हूँ कि वो नुकसान ही नुकसान है। उसकी वजह क्या है, जब ब्रीडर पेयर आता है ना, अगर वो एक जगह से दूसरी जगह मूव होता है तो सबसे पहले तो वो डिप्रेस्ड हो जाएगा, ठीक है। सफ़र का डिप्रेशन होगा, फिर जगह चेंज हुई, वहाँ का माहौल, वहाँ का इन्वायरमेंट, वहाँ पे नए लोगों का आना जाना, नई खुराक, पानी का चेंज, ये छोटी से छोटी चीज़ जो है ये जानवरों को, परिंदों को बहुत ज़्यादा मुतासर करती हैं, ठीक है। इसलिए अगर किसी भाई ने ब्राह्मा का काम करना है ना तो वो सबसे पहले तो रखे बफ़, ठीक है। उसके बाद बफ़ में भी ले छोटे बच्चे, कोशिश ये करे कि ख़ुद जो है वो बच्चे निकलवाए अंडों में से, ठीक है। जैसे मैंने वो सील मुर्गी बिठाई हुई है तो मैं बच्चे खुद निकलवाता हूँ, उसी इन्हीं के नीचे से मैंने ज़्यादातर मेरा यही होता है कि मैंने वाइट हैवी बफ़ के, गोल्डन बफ़ के, मैंने सील के नीचे से जो भी मुर्गी कुड़क होती है मैंने रखने ही बफ़ के अंडे होते हैं। हाँ, इनफैक्ट अगर बफ़ के अंडे नहीं है फिर सील रख लिए, सील नहीं है तो फिर देसी रख लिए, ठीक है। तो कोशिश मेरी यही होती है कि मैं घर की ब्रीड निकलवाऊँ और उसी को सेल करूँ। उससे ये फ़ायदा होता है कि मतलब बीमारियाँ कम से कम होती हैं और ख़र्चा बहुत ज़्यादा कम आता है। तो बात वही है कि मतलब अगर किसी भाई ने ब्राह्मा का काम करना है ना तो वो पहले गोल्डन से स्टार्ट करे, गोल्डन बफ़ से स्टार्ट करें और बच्चे ले, ठीक है। बच्चों को उनको अच्छी खुराक दे। उन्हें बच्चे पालने से ये होता है कि जब तक वो ब्रीडर होती है ना, इंसान का अच्छा खासा तजुर्बा हो जाता है। मेरा खुद का जो तजुर्बा है, मैंने स्टार्टिंग में ये गोल्डन हैवी बफ़ के तकरीबन 3 से 4 माह के बच्चे लिए थे।
बच्चे लेके इनको पाला, ठीक है। और माशाल्लाह अब आप देख सकते हैं कि ये ब्रीडर बन चुके हैं, ठीक है, अंडे बच्चे दे रहे हैं। तो अब इसके बाद जो है मैंने फिर वाइट हबीब बफ की तरफ आया हूँ। अब अल्हम्दुलिल्लाह वाइट भी ब्रीड स्टार्ट कर लिया है। तो अब मैं गोल्डन की तरफ, उसकी तरफ ब्लैक की तरफ आया हूँ। तो ब्लू जो है वो मुझे अभी मिल नहीं रहे, लेकिन मेरी कोशिश यही थी कि ब्लैक के साथ ही जो है ना मैं ब्लू के भी रख लूँ। तो बफ़ का अपना पूरा सेटअप करके इसके बाद फिर ब्राह्मा की तरफ आऊँ, लेकिन चूँकि ब्लू अब मिल नहीं रहे तो मैंने ब्राह्मा के अंडे भाई से लिए थे। इधर राह वाली की साइड पे डीसी कॉलोनी भाई हैं, बहुत ही मतलब अज़ीज़ हैं, काफ़ी अच्छे हैं। और एक तो उनका इखलाक माशाल्लाह बहुत अच्छा है। उनसे मैंने काफ़ी दफ़ा बच्चे भी लिए हैं, अंडे भी लिए हैं। वो अच्छे तरीके से जो है वो मिलते हैं। किसी भी चीज़ के लिए, कोई भी आपने बिज़नेस करना है ना, उसके लिए सबसे अहम जो चीज़ होती है वो यही होती है कि आपका इखलाक कैसा है अगले बंदे के साथ। अगर आप मतलब एक बंदे ने फॉर एग्ज़ाम्पल लेनी सिर्फ 1 से 2 चूज़ें हैं या मुर्गियाँ लेनी है, ठीक है, आप उससे अच्छे तरीके से बात ही ना करें। आप कहें लै तो लैन 1-2 चूचा ने लेना है तो जो ना टाइम ज़ाया करन दिया है वे हो, ऐसे भाई बिज़नेस नहीं होता। सीधी सी बात है। मेरे से खुद जो है वो कई बंदों ने जो है बात की कि मतलब हमें ये चाहिए, हमने इतने बच्चे लेने हैं, हमें ये दे दो, ये दे दो, और रेट जो है वो नहीं लगाते। अब अगर मैं स्टार्टिंग से उनके साथ अच्छी तरीके से बात ना करूं तो मुझे उनकी रिक्वायरमेंट कैसे पता चलेगी, ठीक है। इससे ये चीज़ें होती हैं, ये मार्केट को समझने का एक तरीका होती है। कस्टमर को हमने किस तरह डील करना है, ये उसके लिए बहुत अहम चीज़ होती है, ठीक है। तो इसके लिए अब यही है कि आपने सबसे पहले तो ध्यान देना है कि हमने अगर एक देखो ना यार, एक मंज़िल है, हमने जब उस मंज़िल पे चढ़ना है तो उसके लिए ये सीढ़ियाँ होती हैं, ठीक है। हमने हर सीढ़ी को क्रॉस करके जाना होता है। तो इसके लिए बेहतर यही है कि हम अपना पहले एक प्लान बनाएं, एक चार्ट बनाएं कि हमने इस महीने के अंदर अंदर हमारा ये गोल है या इतने टाइम का हमारा ये गोल है, हमने इसे अचीव करना है, इसे पूरा करना है किसी भी तरीके से, ठीक है। तो यही चीज़ें हैं, ये मेन चीज़ें होती हैं जो हमने ध्यान देनी होती हैं। किसी भाई को ब्राह्मा चिक्स चाहिए हुए, ब्राह्मा के अंडे चाहिए हुए, वो भी इंशाल्लाह मिल जाएंगे। गोल्डन बफ के चाहिए, वाइट बफ के चाहिए, ब्लैक बफ, इंशाल्लाह वो भी जल्दी ब्रीड पे आ जाएगी। किसी भी भाई को अंडे चाहिए हुए या चिक्स चाहिए हुए ज़रूर रब्ता करें। मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दूँगा और वीडियो में भी अपना नंबर जो है वो लगा दूँगा। इसके अलावा ब्राह्मा जिस भाई से मैं लेके आता हूँ उनका भी इंशाल्लाह बहुत जल्दी इंटरव्यू होगा और उनके बर्ड्स भी मैं आपको दिखाऊंगा। वैसे तो ऑलरेडी मैंने उस पेड़ की जो है वो वीडियोस और पिक्चर्स वगैरह अपलोड की हुई हैं, तो इंशाल्लाह वो भी जो है मैं आपको ना जल्दी उनका इंटरव्यू दूंगा। तो यार अगर वीडियो पसंद आए, एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, शेयर करें, इसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह आने वाली वीडियोज़ जो होंगी मालूमाती वीडियोज़ हैं।